ये आवाज अल्लाह से आई और किसी को समझ नहीं आई। अल्लाह की गहराइयों से एक ऐसी आवाज आई जिसको सुनकर पूरी दुनिया के साइंसदान हैरान रह गए और आज तक कोई नहीं जानता कि ये आवाज किसने या किस चीज ने भेजी थी। तो क्या आप यकीन करेंगे ये किसी फिल्म का सीन नहीं बल्कि एक हकीकी साइंसी मुम्मा है और आज हम इस राज को खोलने की कोशिश करेंगे। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, चलो जानने की कोशिश करते हैं ये वाकया कैसे पेश आया। साल 2007 ऑस्ट्रेलिया में एक रेडियो टेलीस्कोप हला की निगरानी कर रहा। अचानक एक इंतहाई ताकतवर मगर सिर्फ चंद मिली सेकंड की लंबी रेडियो सिग्नल रिकॉर्ड हुए। ये आवाज इतनी ताकतवर थी कि अगर ये किसी मोबाइल फोन से आती तो ये करोड़ों खरबों मील दूर से भी सुनी जा सकती थी। साइंसदानों ने इसे जो नाम दिया उसका नाम है फास्ट रेडियो बस्ट। फास्ट रेडियो बस्ट की खासियत सिग्नल आम रेडियो लहरों जैसे नहीं होते। ये इतनी ज्यादा तवानाई हासिल करते हैं जितनी हमारा सूरज एक दिन में पैदा करता है। ज्यादातर फास्ट रेडियो बस्ट सिग्नल सिर्फ एक बार आते हैं और फिर कभी नहीं दोहराए जाते, जिससे इनका पता लगाना और मुश्किल हो जाता है कि हला में कहां से आवाज आई और ये किस चीज की थी। मुमकिन वजूहात जो साइंसदानों ने मालूम किए हैं, अब इनको जानने और समझने की कोशिश करते हैं और आप कमेंट में बताइएगा क्या साइंसदानों का ख्याल ठीक है। साइंसदानों का कहना है न्यूट्रॉन्स, तारे और मैग्नेटर ये हलाक के सबसे ताकतवर मकनातीसी मैदान वाले सितारे हैं और जब ये टूट फूट का शिकार होते हैं तो फास्ट रेडियो बस्ट पैदा हो सकती है। ब्लैक होल का टकराव, जब दो ब्लैक होल आपस में मर्ज होते हैं तो मुमकिन है कि यह सिग्नल पैदा हो। एक्स्ट्रा टेरिटरियल्स इंटेलिजेंस, कुछ साइंसदानों का ख्याल है कि यह सिग्नल किसी एलियन सोसाइटी की तरफ से हो सकते हैं जो हम तक पैगाम भेज रहे हैं, जबकि कॉस्मिक स्ट्रिंग्स हला में मौजूद मफरूजा तवानाई के धागे जो बिग बैंग के बाद बने और जब ये टूटते हैं तो जबरदस्त तवानाई खारिज करते हैं, जिसकी वजह से ये आवाज पैदा होती है। कुछ सिग्नल तो बार बार आते हैं। साल 2012 में फास्ट रेडियो बस्ट को बार बार आते सुना गया। हर 16 दिन बाद ये सिग्नल आते थे और एक ही साइड से आ रहे थे। इसने यह साबित किया कि कुछ सिग्नल किसी मुस्तकिल जरिए से आ रहे हैं, न कि एक हादसाती वाकया से। 2020 में पहली बार एक फास्ट रेडियो बस्ट हमारे कहकशाम मिल्की वे के अंदर से मिला जो एक मैग्नेटर से आया था, लेकिन अब भी कई फास्ट रेडियो बस्ट की वजाहत नहीं मिल सकी। लेकिन आज के साइंसदानों की तहकीकात क्या कहती हैं, अब जरा इन तहकीकात को जान लेते हैं। पूरी दुनिया में रेडियो टेलीस्कोप्स और स्पेस ऑब्जर्वेटर फास्ट रेडियो बस्ट का मुतालिया कर रही हैं। चीन का फास्ट टेलीस्कोप और अमेरिका का VLA एरे इन सिग्नल को रिकॉर्ड करने में लगे हुए हैं। हर नया सिग्नल हमारे इल्म में इजाफा करता है मगर साथ ही मजीद सवालात पैदा करता है। तो आखिर ये आवाज कहाँ से आ रही है? क्या ये किसी मरते हुए सितारे की आखिरी चीज है या हला में किसी ज़हीन महलूक की तरफ से यह पैगाम है? तो सच ये है कि जब तक हम मजीद सिग्नल ढूंढ नहीं लेते ये मुम्मा हल नहीं होगा। लेकिन एक बात तय है, हला की खामोशी इतनी खामोश नहीं जितनी हम समझते हैं। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, कमेंट में बताएं कि आपके ख्याल में ये आवाज किस चीज की थी। तब तक मिलते हैं अगली वीडियो में। अल्लाह।